आपसे मिलकर बहुत खुशी हो रही है। प्यारे बच्चों, वेलकम टू बृहन्मुंबई महानगर पालिका ऑनलाइन एजुकेशन MCGM वर्चुअल क्लासरूम में आपका स्वागत है, खुशामदीद है, खैर मकदम है। और मैं हूँ आपकी मौलिमा शेख आमिना सिराजुद्दीन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और अपने घर में महफूज होंगे। प्यारे बच्चों, आज मैं फिर आपके सामने एक नया वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम वाला है। प्यारे बच्चों, वेलकम टू बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लासरूम में आप सभी का खैर मकदम है, स्वागत है, खुशामदीद है और आप सबसे मिलकर बहुत खुशी हुई। शेख आमिना सिराजुद्दीन। अस्सलाम वालेकुम। सब्जेक्ट उर्दू, मजमून उर्दू, पेज नंबर 33-34। आज हम मजमून उर्दू यानी अकीदा बाल भारती उर्दू ये पढ़ेंगे। उसमें सफ़ा नंबर 33 और 34। आज हम पढ़ेंगे ऐन अ, ऐन अ, फे फ, काफ क, ऐन अ, ऐन ग, फे फ, काफ क। क्या है बच्चों? ऐन अ, असा, ऐनक, ऐनक अ, असा अ, ऐनक अ, असा। असा की पहली आवाज अ, ऐनक की पहली आवाज अ से ऐनक, अ से असा, ऐन से अ, असा,
असा ऐनक. गैन गल्ला. गल्ला. गार गल्ला गार. गल्ला गार. गल्ला की पहली आवाज ग, गार की पहली आवाज ग. इसको अंदर हलक से आवाज निकालना है. गैन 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 गल्ला गार. गार का ग, गल्ला का ग. गल्ला ग गार. आप भी बोलो बच्चों. गार गल्ला. फे फ्रॉक. फव्वारा. फ्रॉक फव्वारा. फ्रॉक की पहली आवाज फ, फव्वारे की पहली आवाज फ. फव्वारा फ्रॉक. ये है फ फ्रॉक फव्वारा. आप भी बोलो बच्चों. बिल्कुल सही. फे है और इसकी आवाज है फ. फ्रॉक फव्वारा. काफ. हलक के अंदर से आवाज निकालना है. काफ का क. कलम कैंची. कलम कैंची. कलम कैंची. कलम कैंची. आप भी बोलो बच्चों. हाँ, तो काफ ये हलक से निकलेगी आवाज. कलम कैंची. अब हम देखेंगे ऐन को लिखना कैसे है. ऐन जिसकी आवाज है हम देखते हैं ऐन को किस तरह लिखेंगे. पहले हम ऊपर से शुरू करेंगे इस तरह से, फिर राउंड बनाएंगे. ठीक है. देखेंगे गैन को कैसे लिखना है. इस तरह से ऊपर से नीचे गोल दायरा बनाना है. हम देखेंगे फ यानी फे कैसे किस तरह लिखना है. इस तरह से. अब हम देखेंगे काफ को किस तरह लिखना है. इस तरह से, और ये 2 नुक्ते लगाना है. वेरी गुड. आप समझ गए होंगे बच्चे किस तरह से हमको लिखना है. देखो और पढ़ो. देखो और पढ़ो. एन अ अलिफ आ. ई एंड ई
E, N, A, N, O, N, A, N, E, N, A, N, O, A, E, A, O. F, Fe, F. Fa, Fi, Fe, Fo. Fa, Fi, Fe, Fo. Fa, Fi, Fe, Fo. Qaf, Qa, Ki, Ke, Ko. Qaf, Ka, Ki, Ke, Ko. Ka, Ki, Ke, Ko. देखा बच्चों किस तरह से इसकी आवाज निकल रही है। सबसे पहले एन, आ, ई, ए, ओ, फा, फी, फे, फो, का, की, के, को। इस तरह से हुरूफ जोड़कर इस तरह से पढ़ेंगे और नए हुरूफ इसी तरह बनते हैं बच्चों, नए लफ्ज इसी तरह बनते हैं। अ से बनने वाले लफ्ज पढ़े देखेंगे और जिस लफ्ज में इबादत, अदद, आलिम, आइन इबादत, आलिम, अदद, इबादत, आलिम, अदद। आप भी बोलो बच्चों। बिल्कुल सही। आइन इबादत, आलिम, अदद। अब हम देखेंगे जो ये है वो इसमें कहाँ है, उसको हमको निशान लगाना है ढूंढकर। तो हम इस तरह से निशान लगा देंगे। ये हो गया हमने ढूंढ लिया। इसमें अब बताओ पहला ही लफ्ज है है ना। सही बताओ, ये पहला। वेरी गुड, शाबाश, आप तो बहुत होशियार बच्चे हो, तुमने सब ढूंढ लिया। अब दो लफ्ज आपको आ से बनने वाले बनाना है, जिसकी पहली आवाज अ रहेगी। आप शुरुआत अ से करेंगे यानी एन से, ठीक है। आप अपने क्लास टीचर की मदद से लफ्ज बनाओ, आप लफ्ज बनाओ, उनसे चेक करवाओ। गैन यानी ग, गुब्बारा और गार, गुब्बारा, गार, गौर, ग गुब्बारा, ग गार, ग गौर, गुब्बारा, गार, गौर। आप भी बोलो बच्चों। गुब्बारा, गार, गौर। ग गुब्बारा, ग गौर, ग गौर। इस तरह से हम ग जो है वो ढूंढेंगे यहाँ कहाँ है और उसको क्या। आप
लफ्ज में कहाँ है? ये हमने ढूंढ लिया। यहाँ कहाँ है? ये इस तरह। आप भी इस तरह से निशान लगाओगे। यहाँ, ये यहाँ। वेरी गुड। और 2 लफ्ज आप गा से बनाएंगे, अपने टीचर से चेक करवाएंगे। फे, फ, फसल, पाका, फर्क। फ फसल, फ फर्क, फ फाका। फसल, फर्क, पाका। आप भी बोलो बच्चों। फसल, फर्क, पाका। फ फसल, फ फर्क, फ फाका। फ से बनने वाले लफ्ज है। अभी हमको फ ये हुरूफ इसमें तलाश करना है लफ्ज में और निशान लगाना है। तो ये फसल में आ गया फो, ये आ गया फर्क में फो, पाका ये आ गया पाका। इस तरह से आप भी दायरे बनाओगे और 2 लफ्ज आप इस तरह बनाएंगे जिसमें फ आए और अपनी उस्ताद की मदद लेंगे। काफ, क, कयामत, काबिल, कुदरत। कयामत, कुदरत, काबिल। का कयामत, का कुदरत, का काबिल। कयामत, कुदरत, काबिल। आप भी बोलो बच्चों। कयामत, कुदरत, काबिल। वेरी गुड। क कयामत, क कुदरत, क काबिल। तो अभी हम ये क की आवाज और ये हुरूफ इन लफ्जों में तलाश करेंगे। तो यहाँ आ गया, ये हमने ढूंढ लिए। कयामत में क जो है वो शुरुआत में है। क कयामत, यहाँ भी हम निशान लगा देंगे। क कुदरत, यहाँ भी हम निशान लगा देंगे। क काबिल। वेरी गुड। आप भी इस तरह से अपनी किताब में निशान लगाइए और 2 लफ्ज आप तैयार कीजिए। ठीक है प्यारे बच्चों। इस तरह से आज हमने 4 हुरूफ तहजी को देखा, उनकी आवाज हमने जाना और किस तरह लिखना है वो हमने देखा और उससे लफ्ज भी तैयार किए। कयामत से क कयामत, क कुदरत, क काबिल। है ना प्यारे बच्चों। आप और मश्क कीजिए। तो प्यारे बच्चों, आज हमने जो हुरूफ सीखे हैं, कैसे लिखना है वो भी हमने सीखा। इसकी आवाज हमने समझा, सुना और हमको समझ में आ गया कि इन हुरूफ की आवाज क्या है और हमने उसको जो लफ्ज दिए गए थे उसमें से हमने उसकी आवाज की पहचान भी की और हुरूफ की शनाख्त करके हमने उसको निशान भी लगाया। प्यारे बच्चों, अब आपको क्या करना है, आपके किताब में जो भी मश्क दी गई है, जो भी आपको अमली काम दिया गया है, आप उसको पूरा कीजिए और अपने क्लास टीचर को भेजिए चेक करने के लिए। और फिर आपको यहाँ क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी कर दीजिए ताकि ऐसे एजुकेशनल वीडियोस जब भी चैनल पर अपलोड होंगे आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। और वालिदैन अपने बच्चों की मदद कीजिए इल्म हासिल करने में, क्योंकि इल्म हासिल करने से ही हमारे बच्चों का मुस्तकबिल बहुत अच्छा होगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। इस तरह थंब के निशान जो ऊपर है
उसको आप प्रेस कीजिए, वीडियो लाइक हो जाएगी और शेयर कीजिए। और जब भी आपको ये वीडियो देखना है आप YouTube के इसी लिंक पर जाइए और ये वीडियो 1 बार 2 बार 3 बार जितनी बार भी आपको चाहिए देख सकते हैं। देखने के लिए शुक्रिया। थैंक्स फॉर वॉचिंग। पेरेंट्स का भी, वालिदैन का भी और बच्चों का भी। तो उम्मीद है प्यारे बच्चों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो आप ये क्या करना है, ये वीडियो देखिए, समझिए, मश्क कीजिए और फिर मैं हाजिर होंगी इसी तरह की नए एजुकेशनल वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। आज हमने जो वीडियो देखा है, जो कुछ भी सीखा है, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप दोबारा इसको देख सकते हैं। ये लिंक जो है YouTube की लिंक है, आप इसको YouTube पर बार बार भी देख सकते हैं। आप देखिए, प्रैक्टिस कीजिए, समझिए और जो भी आपको होमवर्क दिया गया है आप अपने क्लास टीचर से चेक करवाइए। तो फिर मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।